जब से पठान लोग की जिम दिखाई है, सब जिम लवर को यहाँ आना है। नमस्ते दोस्तों, दोगेश भाई बोल रहा हूँ कुल्लू से। अमेरिका क्या बोलता था, क्या हो तुम? आज हम बोलते तू क्या है बे। जय माता दी दोस्तों, बंदर भी व्लॉग बना रहे हैं तो मैं तो जंगल का राजा हूँ। आज निकल पड़ा हूँ केदारनाथ महादेव के दर्शन करने।